हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल राज इलेक्ट्रिक वर्क। दोस्तों, ये वॉशिंग मशीन रुक कर चल रही है। देखिए, मैं इसको ऑन करता हूँ अभी। ये लोड नहीं ले रही है। देखिए, इस तरह से रुक जाती है ये, तो इसका कंडेंसर वीक हो जाता है। दोस्तों, इसका कंडेंसर चेंज करना पड़ेगा। कंडेंसर इसका बदलने के लिए यहाँ से खोलना पड़ता है। इस तरह से बाहर को आ जाता है। देखिए दोस्तों, ये कंडेंसर है, इसमें अलग से लगाया हुआ है। ये इसको चेंज कर देंगे। दोस्तों, ये कंडेंसर के तार खोल लेंगे ये वाले। दोस्तों, ये वाला कंडेंसर लगाएंगे। इस तरह से चेंज हो जाता है ये कंडेंसर, और टेप कर देंगे। इसके बाद इसको इस तरह से कर देते हैं इसको, और यहाँ से टाइमर ऑन करेंगे। दोस्तों, इसकी पावर बढ़ चुकी है, अब अभी रुकेगी नहीं। दोस्तों, पहले इसमें कपड़े डालने पर ये रुक रहा था, एम्पुलर रुक रहा था ये, लेकिन अब नहीं रुकेगा। इस तरह से कंडेंसर चेंज कर लेते हैं इसका। अगर लोड नहीं ले रहा होता तो इसको उसी तरह से फिट कर लेंगे। दोस्तों, हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें।